ये देखिपे जमतीका मु अदा को लेकिन कौन गोटे बनैबी सो अदा को ये बढ़िया से पेल कर रखीदे सो एबे वर्षा बढ़िया से चली बाहर कंटिन्यूअसली बाहर वर्षा ता सहित ठंडा ज्वर जेहेतु सीजन चेंज हो एमतीका हो तो केतले ठंडा ज्वर ये सब ही चलिकी रही से यहाँ गोटे जिनस बनाऊँगी तो ये मुझे अदा को कौन कली ना ये बढ़िया से ग्राइंड करदेली ताको पेस्ट करदेली एंड ये जो थिला गोलमर्च आउ एटा कौन कहते मुझे भूलीगली सो यहीटा को मुझे भलसे टे रोस्ट करदेली तापर कोटारे कुटीदेली एंड तापर ये जो पैन बसैकी अदा को पकईदेली टिके ताको भल से मिक्स कली तापर जी दरकार से हिसाब से गुड़ पकईली तापर आपको टे बढ़िया से पूरा भाजुची तो मिक्स ये बढ़िया से हो गला एंड ये देखुं फुटुची केमतिका तापर जोड़ा रखी थी जोड़ा कुटिकी तो ताकू ये कौन कल ना पकईदेली तापर ये लुण पड़ो बट ये मुझे देखेनी तो लुण टी पकईले टी टेस्टा टी आसो माने भल टी आसो तो यहाँ ऑलमोस्ट माने ऑलमोस्ट 95% हो सारा ताकू मुझे कौन कल ना ये कंटेनर ताको स्टोर करदेली जेहेतु यहाँ माने 2 दिन पे बनई एंड आग को भी माने कहीं अधिका करके स्टोरेज करी से ये एमतीका बनईकी रखीदे जिते दरकार से फटाफट बनी जाए तो ये मामा को दूसरी केमती कौन है तो मामा ये पूरा गला को ठीक कर जेहेतु ताकू ही थंडा है।